हेलो फ्रेंड, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा कि जो बोश मोटर होती है कभी कभी क्या होता है वो लोड नहीं उठा पाती है। जब हम उसमें कपड़े डालते हैं तो फ्री हो जाती है, या फिर आप कह लीजिए कि अगर वो मान लीजिए कपड़े डालते भी नहीं है, हम खाली भी नहीं घूम रही है, तो उसके अंदर ऐसी क्या प्रॉब्लम है, आपकी वॉश मोटर ख़राब है या गियर बॉक्स ख़राब है या बेल्ट ख़राब है। आज मैं इसी बारे में बात करने वाला हूँ, आज मैं इसी बारे में आपको सिखाने वाला हूँ। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल न्यू विजिट किया है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दोस्तों बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए, जिससे कि मेरे वीडियो की नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों अगर वीडियो आप मेरी ये फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों फेसबुक पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों हम करते हैं वीडियो शुरू। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे फ्रेंड आप देख पा रहे हो यही वो मशीन है जो कि लोड नहीं उठा पा रही है। जो मेरे बंदे हैं ये कारीगर नहीं है, ये मतलब ये मेरी दुकान पे मेरी वर्कशॉप में काम सीख रहे हैं। ये बंदे मैं इनको सिखा रहा हूँ। मतलब कि ये जो हमारी मोटर है ये वर्क नहीं कर पा रही है। आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं इसको आपको राउंड लगा के दिखाऊंगा, मतलब इसको चला के दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे मैं टाइमर को ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे मोटर जो है बहुत कम यहाँ पे राउंड ले रही है, मतलब बहुत हल्के हल्के टाइप से यहाँ पे चल रही है। यहाँ पे इस टाइम घूम कर रही है, लेकिन कभी कभी अगर मैं इस हाथ से घुमाता हूँ या फिर इस तरीके से करता हूँ तो इस टाइप से हमारी जो है वर्क कर रही है, जो कि हमारी ये अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर रही है। अगर आपको कभी भी इस टाइप का कोई भी केस आपको मिलता है तो आप क्या करेंगे, आप कैसे सेटिस्फाई होंगे कि हमारी मोटर ख़राब है या गियर बॉक्स ख़राब है या फिर कंडेंसर ख़राब है। यहाँ पे हमारी जो मोटर है वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर पा रही है, बेहतरीन तरीके से जैसे हमारी चलती है मोटर वैसे नहीं चल पा रही है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहली चीज़ हम उसके तार जो है जहाँ जहाँ से हमने यहाँ से लगे हुए रहते हैं उनको हम यहाँ से काट लेंगे। आपको ध्यान देना है जो हमारी कॉमन है इन तीनों में से ये हमारी कौन सी है, तो आपको ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे जैसे ही नज़र मारेंगे तो आपको कैपेसिटर और यहाँ पे जो आपको निशान दिख रहा होगा, इस पर आपको दिख रहा होगा ये जो निशान है आपका, ये कैपेसिटर का है। मतलब कि हमारी वाइट वाली जो है हमारी कॉमन है। तो वाइट वाली जो कॉमन है हमारी, हम वाइट वाली पे एक तार लगाएंगे जो हमारा पीला वाला मीटर है, एक तार हम वाइट वाले पे लगाएंगे और दूसरा तार हम किसी और पे भी लगाएंगे, कोई सा भी आप ले लीजिए। तो यहाँ पे हमारे 26 यहाँ पे हमारे आ रहे हैं। अब हम दूसरी पीली वाली पे लगाएंगे, यहाँ पे हम जैसे ही लगा देते हैं तो यहाँ पे भी हमारे 27 यहाँ पे आ रहे हैं। अब हम यहाँ पे सफ़ेद वाली को हम छोड़ देंगे, अब पीली वाली पे लगाएंगे, पीली और लाल पे मतलब रेड और येलो पे लगाएंगे। तो ये हमारे प्लस होने चाहिए, मतलब कि अगर हमारे 25 अगर आ रहे हैं तो दोनों 25 मतलब 50 होने चाहिए, मतलब 50 पॉइंट से करीब इधर उधर होने चाहिए। तो ये हमारे बिल्कुल भी नहीं हो रहे हैं, मतलब हमारी वाइंडिंग शॉर्ट है। अगर ये हमारे प्लस होते तो हमारी वाइंडिंग शॉर्ट नहीं होती। अब इसको हम डायरेक्ट चेक करते हैं। ये फ्रेंड हमारी सफ़ेद वाली कॉमन है। अब इसमें हम कंडेंसर लगाएंगे, कंडेंसर लगा के फिर भी एक बार हम और देख लेते हैं। वाइंडिंग तो हमारी ख़राब है ही, लेकिन फिर भी मैं आपको सिखाने के लिए एक बार इसको बाहर चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड ये रहा हमारा बोर्ड, और एक हम जो वाइट वाली है इसको हम लगाएंगे ही लगाएंगे। वाइट वाली को फ्रेंड हमने यहाँ पे लगा ही दिया है। और आप ध्यान से देखें, आपको सेफ्टी आपको रखनी है ध्यान से फ्रेंड। आपको ये काम करना है, आपको करंट भी लग सकता है, उसके लिए दोस्तों आपको सेफ्टी बनाए रखनी है। और साथ में दोस्तों हम इसका कोई सा भी एक वायर हमें यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ हमारी जो मोटर है सिर्फ घूम घूम ही, अब भी यहाँ पे हमारी मोटर जो है घूम घूम टाइप की हमारी कर रही है, लेकिन अच्छी तरीके से हमारी वर्क नहीं कर पा रही है। अब हम यहाँ से लाल वाले को हटाते हैं। अब मैं यहाँ से इसको यहाँ से लगाता हूँ, तब भी हमारी मोटर जो है वर्क नहीं कर पा रही है। हमारी जो मोटर है जैसे ही पहले काम कर रही थी वैसे ही हमारी काम कर रही है। अब यहाँ पे दोस्तों हमें कंफर्म हो चुका है कि जो हमारी मोटर है वो ही ख़राब है, और कोई कंडेंसर वगैरह वायरिंग वगैरह टाइमर वगैरह कुछ भी ख़राब नहीं है। तो अब हम इस मोटर को खोल देंगे। आपको वाइंडिंग करानी है तो वाइंडिंग करा लीजिए, आपको इसको रिप्लेस करना है, न्यू लगानी है तो आप न्यू लगा सकते हैं। अगर आपको इस मोटर की वाइंडिंग अगर सीखनी है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका आपको वीडियो बना दूंगा कि किस तरीके से ये मोटर हमारी वाइंडिंग होती है, किस तरीके से ये जो मोटर है इसमें क्या रिकॉर्ड निकलता है, कैसे इसको वाइंडिंग किया जाता है, कैसे इसकी और प्रॉब्लम सोल्व की जाती है। क्योंकि इसमें बुश वगैरह कुछ भी ख़राब नहीं है, सिर्फ हमारी वाइंडिंग ही ख़राब है। तो अगर दोस्तों अगर आपको वाइंडिंग सीखना है, आपको चाहिए वाइंडिंग वाली वीडियो, तो आप मुझे कमेंट कर लीजिए, मैं उसकी वीडियो आपको बना दूंगा। यहाँ पे फ्रेंड आप देख पा रहे हैं ये मशीन जो है मैंने पीछे से खोल दी है, और आप यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारी स्पिन मोटर है, जो कि मैंने यहाँ से इसकी सापट यहाँ से पेज जो है यहाँ से खोल दिया है। और इसका खोलने का तरीका दोस्तों यही है, इसका पीछे का बैक कवर खोलिए, और खोलने के बाद ये आपको यहाँ पे कुछ पेज मिलेंगे 3, 1 और 2
और यहाँ पे तीसरा आपको ये वाला मिलेगा। इसको हमें खोल लेना है और खोलने का तरीका ये है दोस्तों, आपको अगर टामी वाले पेच है टामी से खोलिए, अगर पेचकस वाले हैं तो आपको पेचकस की मदद आपको लेनी पड़ेगी। यहाँ से आपको खोलने के बाद आपको ये जो मोटर है, हमें आपको इसको बाइंडिंग करानी हो या आपको इसको पूरा न्यू चेंज करना हो या फिर आपको जो भी आपको अच्छा लगता हो वो आप इसमें करके इसी तरीके से आप उसमें रख के दोबारा से इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं, बाइंडिंग करा सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगा उस तरीके से करा सकते हैं। उसको फिट करने के बाद आपको यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी और आपको जो भी आपको वर्किंग करनी है वो आप कर सकते हैं। इस तरीके से फ्रेंड ये आपकी मोटर इस तरीके से अलग हो जाती है। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपके पेच हैं और इनको आपको ज़रूर लगाना है। जो आपको ब्लैक कलर के दिखाई दे रहे हैं, इनसे हमारी जो वाइब्रेशन है वो कम होता है, जिससे कि मोटर हमारी वाइब्रेट कम करती है, इसलिए होता है। ये आपकी मोटर यहाँ पे आ चुकी है, इसकी वाइंडिंग आपकी ख़राब हो चुकी है और आप कहते हैं तो इसकी मैं वाइंडिंग भी आपको बना दूंगा। आप इसको रिप्लेस कीजिए, जो भी आपको करना है इसको कर सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों ये हम मोटर को इसको रिप्लेस करते हैं, वाइंडिंग करते हैं। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ में दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप मेरी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों फेसबुक पेज को लाइक करना, फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो के साथ। ओके, बाय बाय।